नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल सरकारी जॉब अलर्ट पे। दोस्तों, जैसा कि इससे पहले टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट का मैंने सिलेबस बताया, हर एक सब्जेक्ट के टॉपिक्स बताए। इसी के साथ मैं अब नया सिलेबस टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड उसका सिलेबस लेकर आया हूं। वीडियो को शुरुआत करने से पहले आपसे यही कहना चाहता हूं, अगर आप हमारे प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल से नहीं जुड़े हुए हो तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। और इसी तरह की नई भर्ती, नई वैकेंसी पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। और हमारे टेलीग्राम चैनल सरकारी जॉब अलर्ट 16 को भी ज्वाइन कर लीजिए, जिससे और संबंधित डॉक्यूमेंट पा सके। टेलीग्राम का लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। टेलीग्राम लिंक को क्लिक करके हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, या फिर स्क्रीन पे क्यूआर कोड दिया गया है, इसको स्कैन करके भी आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। चलो शुरुआत करते हैं टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड का सिलेबस। दोस्तों, इसमें 4 सब्जेक्ट रहने वाली है। कौन कौन सी? पहली है मैथमेटिक्स, दूसरी है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, तीसरी है जनरल साइंस, चौथी है जनरल अवेयरनेस। 4 सब्जेक्ट ही है आपके एग्जाम में, आपकी सीबीटी एग्जाम में। मैथमेटिक्स की बात करते हैं। मैथमेटिक्स में क्वेश्चन आएंगे 25 और उनके मार्क्स रहने वाले हैं 25। वहीं पे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग यानी रीजनिंग के क्वेश्चन रहने वाले हैं 25 और वही 25 मार्क्स के। जनरल साइंस की बात करते हैं। जनरल साइंस में 40 क्वेश्चन रहने वाले हैं, 40 मार्क्स है। दोस्तों, यह वेटेज काफी ज्यादा है। इसका मतलब आप समझ सकते हो जनरल साइंस आपके सिलेक्शन में कितनी भूमिका अदा करेगा। इसके बाद जनरल अवेयरनेस की बात करते हैं। इसके क्वेश्चन आएंगे 10 और मार्क्स भी 10। दोस्तों, इस तरह से देखते हैं तो टोटल 100 क्वेश्चन हो जाएंगे 100 मार्क्स के। और इनमें 4 सब्जेक्ट्स में से 3 सब्जेक्ट हैं जिनसे आपके सिलेक्शन का क्राइटेरिया डिसाइड होता है, जिसमें मैथमेटिक्स के 25 और रीजनिंग के 25, जनरल साइंस के 40। अगर आप ये 3 सब्जेक्ट भी अच्छी क्लियर कर लेते हो तो आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता। तो इसी के साथ सिलेबस को स्टार्ट करते हैं मैथमेटिक्स सब्जेक्ट से। मैथमेटिक्स में नंबर सिस्टम रहने वाला है, बोर्ड मास का रूल से आएगा, डेसिमल्स, फ्रैक्शंस, एलसीएम एंड एचसीएफ, रेशियो एंड प्रोपोर्शन, परसेंटेज, मेंसुरेशन, टाइम वर्क आएगा, टाइम डिस्टेंस आएगा, सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट आएगा यानी साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, प्रॉफिट एंड लॉस लाभ या हानि, एलजेब्रा, जियोमेट्री एंड ट्रिग्नोमेट्री, एलिमेंट्री स्टैटिक्स आएगी, स्क्वायर रूट्स आएंगे, एज कैलकुलेशंस आएगी, कैलेंडर और क्लॉक आएगी यानी कैलेंडर और क्लॉक घड़ी वो आएगा, पाइप्स एंड सिस्टम्स ये आएगा। दोस्तों, मैथमेटिक्स में यही टॉपिक है जिनके आधार पे क्वेश्चंस आएंगे। अब आते हैं रीजनिंग के सब्जेक्ट्स पे। इसमें क्या क्या टॉपिक्स रहने वाले हैं? इसमें रहेंगे एनालॉजी आएगी, अल्फाबेटिकल एंड नंबर की सीरीज आएगी, कोडिंग और डिकोडिंग वाले क्वेश्चंस आएंगे, मैथमेटिकल ऑपरेशंस वाले क्वेश्चंस आएंगे, रिलेशंस, सिलोजिज्म, जंबलिंग और वेन डायग्राम वाले क्वेश्चन आएंगे, डाटा इंटरप्रिटेशन एंड सफिशिएंसी यानी टेबल वाले क्वेश्चंस, कंक्लूजन एंड डिसीजन मेकिंग, सिमिलरिटीज एंड डिफरेंसेस। इसके बाद में एनालिटिकल रीजनिंग आएगी, क्लासिफिकेशन आएगा, डायरेक्शन वाले क्वेश्चंस आएंगे और स्टेटमेंट्स वाले क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होते हैं स्टूडेंट्स, आर्गुमेंट्स एंड अजम्पशन। दोस्तों, ये थे रीजनिंग के टॉपिक्स जिनके आधार पे ही क्वेश्चंस आएंगे। अब बात करते हैं तीसरी सब्जेक्ट जनरल साइंस की। जनरल साइंस में आपकी फिजिक्स आएगी, केमिस्ट्री आएगी और लाइफ साइंस आएगी यानी दैनिक जीवन में उपयोगी साइंस रिलेटेड चीजें। 3 सब्जेक्ट्स
10th स्टैंडर्ड लेवल यानी 10th क्लास तक के स्टैंडर्ड रहेगा इन तीनों सब्जेक्ट्स का। दोस्तों इन्होंने साफ बोल दिया है 10th क्लास तक की फिजिक्स, केमिस्ट्री और लाइफ साइंस के क्वेश्चंस बनेंगे। इसके बाद में बात करते हैं जनरल अवेयरनेस की। जनरल अवेयरनेस में क्या आएगा? करंट अफेयर्स आएगी। करंट अफेयर्स किसमें? साइंस एंड टेक्नोलॉजी से संबंधित। इसके बाद में स्पोर्ट्स आएगा, कल्चर, पर्सनैलिटीज, इकोनॉमिक्स आएगी, अर्थव्यवस्था, पॉलिटिक्स यानी राजनीतिक विज्ञान आएगी और एंड एनी अदर सब्जेक्ट ऑफ इंपोर्टेंस। दोस्तों आरआरबी ने अपने पीडीएफ में साफ बोला है नीचे एंड एनी अदर सब्जेक्ट ऑफ इंपोर्टेंस। जो कोई सब्जेक्ट इंपोर्टेंस रखती है इस ग्रेड के अकॉर्डिंग वो सब्जेक्ट्स आ सकते हैं, उन सब्जेक्ट्स के क्वेश्चंस बन सकते हैं। इसके लिए मैं रेफर करना चाहूंगा आपको पुराने क्वेश्चन पेपर के लिए। दोस्तों पुराने क्वेश्चन पेपर यानी पुराने प्रीवियस पेपर में क्या आया है, किस टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, उनके आधार पे आप तैयारी कर सकते हो। दोस्तों मैंने अब तक चारों सब्जेक्ट्स का सिलेबस आपको बता दिया है और जो कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं अगर वीडियो को लाइक नहीं करा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों इसी तरह के नई वैकेंसी और उनके सिलेबस रिलेटेड अपडेट पाने के लिए आप हमसे यूट्यूब चैनल से जुड़ सकते हो और साथ में टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आपके सामने मैं इस स्क्रीन पे क्यूआर कोड शो कर रहा हूं, आप इसको स्कैन करके भी डाउनलोड कर सकते हो टेलीग्राम और ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। इसी के साथ मैं वीडियो को समाप्त करता हूं और आपसे विदा लेना चाहता हूं। मिलता हूं एक नई भर्ती वैकेंसी के साथ और एक नए सिलेबस के साथ। और अपने दोस्तों, फ्रेंड्स, फैमिली को भी इस वीडियो को शेयर कीजिए जिससे अगर कोई आपका फ्रेंड्स इस भर्ती से अनजान है, बेखबर है तो उसको इस भर्ती का पता चल सके और वो भी फॉर्म अप्लाई कर सके। और नई भर्तियों का अपडेट पाने के लिए इस चैनल से जुड़े रहिएगा। मैं रवि आपके लिए और नई भर्ती, नई वैकेंसी, नई सिलेबस के साथ अपडेट लाता रहूंगा। धन्यवाद। जय हिंद।